देखो, दुनिया की दो सबसे बड़ी मशीनें जिन्हें आपने हमेशा छोटे रूप में ही देखा होगा। पहला है ये ग्रेनाइट कटिंग मशीन। जिस ग्राइंडर मशीन का इस्तेमाल आप घरों में लोहे और लकड़ी को काटने के लिए करते हैं, वो आकार में आपके हाथ से भी छोटी होती है। लेकिन ग्रेनाइट कटिंग मशीन का आकार एक इंसान से 3 गुना बड़ा होता है, जिसके ब्लेड को भी हथौड़े से मार मार कर कसा जाता है। और ये मशीन मार्बल की खदानों में पत्थरों को काटने का काम करती है। दूसरा है बिग आर्म एक्सकेवेटर मशीन। जहाँ नॉर्मल जेसीबी के हाथ छोटे होते हैं, वहीं इसकी लंबाई 15 मीटर से भी ज्यादा होती है और इसकी मदद से समुद्र की गहराइयों से मिट्टी को निकाला जाता है।